बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज बनाएंगे KFC स्टाइल चिकन फ्राई और इसको बनाना बहुत ही आसान है। अगर हम KFC जाते हैं तो बहुत ही एक्सपेंसिव हमें ये पड़ता है और सब लोगों को पूरा भी नहीं होता, तो बहुत ही कम चीज़ों से हम इसे घर में बनाकर तैयार करेंगे। सब चीज़ें आपके घर में मौजूद होंगी, कुछ भी स्पेशली आपको बाज़ार से नहीं लेना सिवाय चिकन के। तो चलिए, सबसे पहले हमने यहाँ पे चिकन लेनी है। अच्छा, चिकन यहाँ पे मैंने 6 पीस जो है वो मैंने ले लिए हैं, लेग पीस लिए हैं 6 और एक जो है मैंने बोटी ली है। ठीक है जी, तो ये एक्स्ट्रा मेरे पास एक बोटी रह गई थी तो मैंने कहा इसको भी साथ ही बना लेते हैं। अगर आपकी फैमिली ज़्यादा है तो आप चीज़ों की क्वांटिटी बढ़ा दीजिएगा। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे इसे कट लगाना है। चिकन को इस तरीके से ऐसे हमने कट लगाना है ताकि इसके अंदर हम जितनी भी मैरिनेशन करें, जितने भी मसाला हो वो अंदर तक इसके अंदर जाए और जो है ये जूसी बन के तैयार हो। तो इस तरीके से आप भी कट लगा लीजिएगा। बहुत ज़्यादा डीप कट नहीं लगाएंगे वरना ये बिल्कुल जो है ना खुल जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने कट लगा लिए हैं चिकन पे। इसके बाद हमने इसके अंदर शामिल करना है अदरक पाउडर 1 टीस्पून। अच्छा, हम अदरक और लहसुन का पेस्ट तो नहीं डाल रहे हैं तो इसलिए हम इसको पाउडर की फॉर्म में डाल रहे हैं। उसके बाद हम इसमें सफ़ेद मिर्च डालेंगे 1 टीस्पून, 1 चाय का चम्मच। उसके बाद हम इसके अंदर शामिल करेंगे लहसुन का पाउडर 1 टीस्पून। इसके बाद शामिल करेंगे 1 चाय का चम्मच चिकन पाउडर, किसी भी ब्रांड का ले लें। अगर चिकन पाउडर नहीं डालना चाहते तो चिकन क्यूब भी इसकी जगह यूज़ कर सकते हैं। अगर वो भी नहीं है तो दोनों को भी स्किप कर सकते हैं। उसके बाद आपने नमक शामिल करना है 1 टीस्पून। 1 टीस्पून आपने इसके अंदर रेगुलर रेड चिली पाउडर शामिल करना है, पिसी हुई लाल मिर्च, ये तमाम चीज़ें इसके अंदर डाल देंगे। उसके बाद हमने इसके अंदर 2 खाने के चम्मच के बराबर सोया सॉस शामिल करना है। उसके बाद इसके अंदर हमने शामिल करना है चिली सॉस, ये भी 2 खाने के चम्मच के बराबर आपने इसके अंदर शामिल करना है। उसके बाद इसके अंदर हमने थोड़ा सा दूध शामिल करना है, आधे कप से भी कम, यानी कि 1/4 कप के बराबर। ठीक है, और इन तमाम चीज़ों को अच्छे तरीके से चिकन पे लगा देंगे। जैसे ये देखें इस तरीके, चाहे हाथ से कर ले, मैंने ग्लव्स पहन लिया था क्योंकि मेरा थोड़ा हाथ कटा हुआ था तो उसमें मुझे जलन होती तो मैंने ग्लव्स पहन लिया। तो इसको जो है बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये देखें मिक्सिंग बहुत अच्छे से कर ली है। अब आपने तकरीबन इसको 1 से 1.5 घंटे के लिए फ्रिज में रखना है ताकि जो है मैरिनेशन इसकी अच्छे तरीके से हो सके। जितना आप टाइम ज़्यादा रखेंगे चिकन को उतना ही अच्छा ये बन के तैयार होगा, उतने ही इसके अंदर जो है फ्लेवर आएगा। तो ये देखें मैंने इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर दिया है। इसको अब मैं रख दूँगी फ्रिज में। कम से कम इसको मैं 1 घंटे के लिए रखूँगी। ज़्यादा टाइम के लिए भी आप लोग रख सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि आप 1 ही घंटे के लिए रखें। और अगर आप फ़ौरन बनाना चाहते हैं तो फ़ौरन भी इसे बना सकते हैं, लेकिन मैरिनेशन से होता ये है कि फ्लेवर बहुत अच्छा आ जाता है, मसाला जो है वो चिकन में अच्छे से लग जाता है। देखें 1 घंटे बाद मैंने चिकन को निकाल लिया है। इसके बाद क्या करना है, आपने मैदा लेना है। मैदे के अंदर आपने लाल मिर्च थोड़ी सी डाल देनी है, थोड़ा सा चाहे तो इसके अंदर नमक भी डाल दें, लेकिन नमक हमने चिकन में लगाई थी तो इसलिए हम इसके अंदर नमक नहीं डालेंगे। ठीक है, यहाँ पे इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और दूसरी साइड पे मैंने लिया है ठंडा पानी, बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं, नॉर्मल ठंडा फ्रिज का जो पानी होता है वो, बहुत ज़्यादा बर्फीला पानी आपने नहीं लेना। उससे क्या होगा कि आपकी जो कोटिंग है ना वो बहुत ज़्यादा सख्त बनेगी, तो इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है। पानी आपने बिल्कुल नॉर्मल लेना है, नॉर्मल ठंडा। बर्फीला पानी होगा तो बिल्कुल भी चिकन अच्छी नहीं बनेगी। तो सबसे पहले आपने इसके अंदर मैदे की कोटिंग करनी है इसमें, इस तरीके से, ये देखें, ताकि ये अच्छे से लग जाए। ये देखें ऐसे, बहुत ज़्यादा इसको दबाएंगे नहीं, हम इसको झाड़ लें और इसको इस तरीके से पानी में कुछ सेकंड के लिए, 2 से 3 सेकंड के लिए रख दें पानी में, ताकि ये जो है अच्छे से इसके ऊपर, इसके अंदर डिप हो जाए और इसके ऊपर जो हम कोटिंग करें तो बहुत अच्छी सी हो। चलें जी, कुछ सेकंड के लिए इसको रखना है। उसके बाद इसको हमने निकाल लेना है। निकालने के बाद फिर से हमने इसको मैदे के अंदर डाल देना है, मैदे वाली प्लेट में डालना है और इसके ऊपर वापस मैदा लगा देना है इस तरीके से। अच्छा, बहुत से लोग क्या करते हैं कि बहुत ज़्यादा इसको दबा दबा के जो है ना इसकी कोटिंग करते हैं, बहुत ज़्यादा दबोचते हैं इसको ना, तो इस तरह नहीं करिएगा। इस तरह करने से होता ये है कि जो पहले से इसके ऊपर लेयर बनती है ना क्रम्स की, वो भी ख़त्म हो जाती है। तो हल्के हाथों से करिएगा इसको, तो क्रम्स जो है ना वो अच्छे से आपको मिल ही जाएगी जब आप इस तरीके से करेंगे। देखें ऐसे।
तो यहाँ पे हमने बहुत ही अच्छे तरीके से देखिए कोटिंग कर ली है मैदे की। अब इसको बारी आती है फ्राई करने की। फ्राई करने के लिए आपने बहुत ज़्यादा ऑयल को गर्म नहीं करना, ठीक है, नॉर्मल करिएगा। जैसे ही हम इसके अंदर डालेंगे, अगर क्या करेंगे कि बहुत ज़्यादा गर्म ऑयल पे आप इसको डालेंगे ना, तो होगा ये कि ऊपर से कोटिंग जो है वो तो सख्त हो जाएगी, लेकिन अंदर से चिकन जो है ना वो कच्ची रह जाएगी और ये पानी छोड़ेगा। तो इस तरह बिल्कुल नहीं करना, नॉर्मल आँच में आपने इसको पकाना है। और फिर इसको जब एक साइड से फ्राई हो जाए तो फिर इसको पलट देंगे दूसरी साइड की तरफ। देखें, इस तरीके से आपने इसको पलट देना है ताकि ये दूसरी साइड से भी अच्छे तरीके से पक जाए। तो ये देखिए चिकन हमारी बनके बिल्कुल तैयार हो चुकी है। यकीन करें इतनी ज़बरदस्त, बिल्कुल जो है ना KFC को भी इसने पीछे छोड़ दिया था। और मैं आपको यहाँ पे एक स्क्रीनशॉट भी दिखाती हूँ कि ये मैंने जिसको भी खिलाया उन्होंने बड़ी तारीफ़ की है। बेहतरीन से बेहतरीन घर में चिकन फ्राई बना सकते हैं, हर चीज़ बना सकते हैं घर में आप। KFC से अच्छा जो है ना घर में बना के तैयार कर सकते हैं और कम पैसों में। KFC में जाते हैं तो बहुत ज़्यादा हमें ये महंगा पड़ता है। तो घर में अपने बच्चों को बना के दें, ख़ुद भी इंजॉय करें और बच्चों को भी इंजॉय करने दें। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। अपना फीडबैक कमेंट में ज़रूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। मिलती हूँ आपसे एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।